1.5 एम्पेयर पे चलने वाला ये है अमेरिकन लॉट का हाफ टन विंडो इन्वर्टर एसी। ये आपके 10 बाई 10 10 बाई 12 रूम साइज के लिए जबरदस्त है। जो भाई कूलर परचेज करने का सोच रहे हैं तो कूलर से बेहतरीन ऑप्शन है ये, जिसका बिजली का खर्चा भी है कूलर से कम है। और अगर प्राइस की बात की जाए तो 22,500 से प्राइसेस स्टार्ट हो रही है। बहुत ही अच्छी कंडीशन में है, कंडीशन आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल 10/10 कंडीशन है। सर्विस बहुत आसान है, ये फिल्टर खोलें, वॉश करके दोबारा लगा दें, बाकी कोई भी सर्विस की जरूरत नहीं होती। अगर इसके फंक्शन की बात की जाए तो फंक्शन आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही कमाल के फंक्शन दिए हुए हैं, जिसमें आपको हाफ टन, पौना टन, 1 टन तमाम मॉडल मिल जाएंगे। जो भी भाई ये एसी परचेज करना चाहते हैं, स्क्रीन पे आपको हमारा राब्ता नंबर शो हो रहा है 030692755592। इस नंबर पे राब्ता करें, शॉप विजिट करें या ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवाएं।